दिल्ली। वेलकम टू माय चैनल कॉमर्स नॉलेज पूल। मैं हूं प्रोफेसर दिशिता सेठिया और हम पढ़े 12th स्टैंडर्ड का न्यू सिलेबस ऑफ सब्जेक्ट ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स एंड मैनेजमेंट, जहां पे हम कवर करें चैप्टर नंबर 4 बिजनेस सर्विस। और आज हम स्टार्ट करेंगे विद द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, दैट इज कंपैरेटिव स्टडी बिटवीन कमर्शियल बैंक एंड सेंट्रल बैंक। One of the important distinguish in your board exam, that is commercial bank and central bank. So let's start with our topic. And yes students, if you are new to my channel, then don't forget to like, share and subscribe to my channel and even on your notification bell icon so that latest video aapko pehle mile. So let's start with our comparative study, that is between central bank and commercial bank. So first of all, let's understand the function of a central bank and commercial bank. Commercial bank ka main function kya hoga? To accept deposits from public and to provide loan to public. Main do function kya hota hai? To accept deposits as well as to lend loan, as well as to provide loan to common general public. That is the main function of commercial bank. Central bank ka main function kya hai? Is to regulate money supply in the country. पैसा कहाँ पे है, कितना आएगा, कब पैसा मार्केट में फ्लो करना है, कब पैसा मार्केट से लेना है, जो भी मनी सप्लाई होता है, that is channelization of money, ये कौन देखता है? Central bank. So what is the main function of central bank? Is to regulate money supply in the country. Second point, that is printing currency. Who prints the currency? The answer will be central bank prints our currency notes. So commercial bank में क्या लिखना है? Commercial bank cannot print currency notes. Central bank can print currency note. तो आपको cannot and can उतना ही याद रखना है. Commercial bank cannot print currency note. Central bank can print currency notes. Third point, acceptance of deposit. Who can accept deposit from public? Definitely, commercial bank accepts deposits from public. Again, अगर हम central bank देखेंगे तो वो पैसा कहाँ से accept करेगा? तो यहाँ पे does not accept deposits from public. हमें एक ही common point याद रखना है, that is public. Commercial bank has the authority to accept deposits from public, but central bank does not have any authority to accept deposits from public. Point number 4, loan. कमर्शियल बैंक लोन किसको प्रोवाइड करेगा? कमर्शियल बैंक प्रोवाइड लोन टू इंडस्ट्रियल एज वेल एज कॉमर्स, मतलब इंडस्ट्रीज, कॉमर्स, बिजनेसमैन, उनको अगर लोन प्रोवाइड करना है तो हु कैन प्रोवाइड? दैट इज कमर्शियल बैंक. बट सेंट्रल बैंक कैन प्रोवाइड लोन टू बैंकर्स एज वेल एज फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन. अगर आपको याद होगा स्टूडेंट्स, सेंट्रल बैंक का हमने पॉइंट लर्न किया था जहां पे हमने समझा था सेंट्रल बैंक इज कॉल्ड एज बैंकर्स बैंक. सेंट्रल बैंक इज कॉल्ड एज बैंकर्स बैंक, सबकी बैंक सेंट्रल बैंक, ये हमने सीखा था. तो अगर हम यहाँ पे समझेंगे कि लोन कौन प्रोवाइड करेगा, सेंट्रल बैंक प्रोवाइड लोन टू होम अदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन एज वेल एज बैंकर्स. नेक्स्ट पॉइंट, दैट इज ओन्ड बाय सेंट्रल. कमर्शियल बैंक ओन्ड बाय प्राइवेट और गवर्नमेंट एजेंसीज. कमर्शियल बैंक को ओन कौन करता है? आइदर प्राइवेट एजेंसीज और गवर्नमेंट एजेंसीज. बट इफ यू टॉक अबाउट द सेंट्रल बैंक, देन सेंट्रल बैंक इज ओन्ड बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. सेंट्रल बैंक को ओन कौन करता है? ओनली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. नेक्स्ट वन, नंबर ऑफ बैंक. कमर्शियल बैंक आर इन मेनी नंबर, तो यहाँ पे क्या होगा? दैट इज मेनी कमर्शियल बैंक. यू कैन सी एन नंबर ऑफ कमर्शियल बैंक इन कंट्री. But if we talk about the central bank, then there is only one central bank in India. हर एक कंट्री में एक ही सेंट्रल बैंक होता है. आप बता सकते हो कि हमारे इंडिया में इसको क्या नाम दिया जाता है? What is the other name for central bank? Do mention in the comment box given below. हम other name central bank को क्या देते हैं? That is Reserve Bank of India. So there is only one central bank in every country. Next one, monetary policy. मॉनिटरी पॉलिसी मतलब वो पॉलिसी जो मनी चैनलाइजेशन में हेल्प करता है. द रूल्स एंड रेगुलेशन विच इज फॉर्म टू चैनलाइज द मनी इन द कंट्री. तो कमर्शियल बैंक डू नॉट फ्रेम एनी मॉनिटरी पॉलिसी, बट सेंट्रल बैंक हैज अथॉरिटी टू फ्रेम मॉनिटरी पॉलिसी, विच इज वेरी सिंपल डिस्टिंग्विश टू लर्न. हमने कौन सा डिस्टिंग्विश लर्न किया स्टूडेंट? चैप्टर नंबर 4
बिजनेस सर्विस का लास्ट डिस्टिंग्विश दैट इज सेंट्रल बैंक एंड कमर्शियल बैंक। अगर हम पॉइंट्स देखेंगे तो इट इज वेरी सिंपल टू अंडरस्टैंड द फंक्शन प्रिंटिंग करेंसी एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट लोन्स ओन्ड बाय नंबर ऑफ बैंक एंड मॉनिटरी पॉलिसी 100% आपको डिस्टिंग्विश बोर्ड एग्जाम में आने वाला है। सो स्टार्ट लर्निंग स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग द कॉन्सेप्ट्स वेरी वेल। एंड यस स्टूडेंट्स, इसी के साथ हमने चैप्टर नंबर 4 एंटायर कवर किया है, एंटायर कंप्लीट किया है। सो आई एम हैप्पी टू से दैट कि चैप्टर नंबर 4 जो 20 मार्क्स कंपल्सरी बोर्ड एग्जाम में वेटेज है वो हमने आज कंप्लीट किया है। तो आप मेरे प्लेलिस्ट पे जाके जितने भी वीडियोस है वो चेकआउट कर सकते हो, इन अकॉर्डिंगली वन बाय वन आप स्टडी कर सकते हो, बिकॉज ये चैप्टर बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है बोर्ड एग्जाम में। सो आप स्टार्ट करो लर्न करना, और कोई भी डाउट है तो मैं आपके साथ हमेशा हूँ। एंड यस, थैंक यू एंड डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल, एंड इसी तरह सपोर्ट एंड प्यार देते रहिए।